भैया पुतिन इंडिया में आए तो थे ट्रेड डील साइन करने, लेकिन उनको यहाँ पर मिला खांसी और डिस्कम्फर्ट। अब आप बोलोगे भाई वो कैसे? तो भैया पोल्यूशन की वजह से, जो आपको वीडियो में दिख भी रहा होगा कि वो खांसे जा रहे हैं। और काफी सारी रिपोर्ट्स ये बता रही है कि पुतिन वैसे तो स्मोक नहीं करते, लेकिन भैया वो 24 घंटे दिल्ली में रहे और इन 24 घंटे के अंदर उन्होंने करीब 25 सिगरेट्स इनहेल कर लिया बिकॉज ऑफ इनविजिबल लेयर ऑफ पोल्यूशन इन दिल्ली, जिसमें विंटर्स में AQI करीब 400 के आसपास था, जिसकी वजह से काफी सारे पोल्यूटेंट्स उन्होंने इनहेल किए होंगे। और ये मुद्दा अपोजिशन की सुप्रिया श्रीनेट ने भी उठाया कि इस चीज से पूरे वर्ल्ड में हमारी क्या ग्लोबल इमेज बन रही है कि इंडिया में रहने वाले लोग क्या गैस चैम्बर में रह रहे हैं। क्योंकि भाई ये मंत्री लोग अपने ऑफिस और घर के अंदर तो एयर प्यूरिफायर लगा सकते हैं, लेकिन भैया ऑफिस के बाहर क्या करें, वहां तो वही बेकार AQI आपके फेफड़ों खराब कर रहा है। और अब ये सेम प्रॉब्लम दूसरी कंट्री के हेड ऑफ स्टेट पे फेस कर रहे हैं, तो समझ लो कितनी बड़ी प्रॉब्लम है ये।